सर, आज किस तरह से यहाँ पर अतिक्रमण हटाया गया है, कितने जमीन पर अतिक्रमण किया गया था और किस तरह से कार्रवाई की गई है? जैसा कि आप पीछे देख रहे होंगे, यहाँ पे खलिहान रास्ता और बंजर नवीन पड़ती की भूमि थी, जिसपे परमेश्वर राज्य के द्वारा कब्जा कई दिनों से किया गया था। माननीय उच्च न्यायालय में यूनिट रीति याचिका के क्रम में जो निर्देश प्राप्त हुए, उसके क्रम में नवीन पड़ती और बंजर पे बेदखली की कार्रवाई की गई। प्रॉपर इनको नोटिस दी गई और अवगत कराया गया कि समय से कब्जा हटा लें, लेकिन 29 तारीख को माननीय उच्च न्यायालय में इसके संबंध में जवाब दाखिल करना है। उसी के क्रम में आज दिनांक को सब पूरे पुलिस और प्रशासन उपस्थित होकर के इनके द्वारा कब्जा न हटाने पर जेसीबी के माध्यम से आज कब्जा हटाया जा रहा है। सर, कितने कब्जा किया गया? लगभग टोटल 25 डिसमिल पे था और बीच में जो खलिहान पे कुछ हमारी नवीन पड़ती पे ये आपका देख रहे होंगे पानी टंकी भी बनी है, इसको छोड़ के जितना भी इनका कब्जा था सब आज हटवा दिया गया है।